तो मेरी कुक्सी की प्यारी पब्लिक, लड्डू बनाने का प्लान है ना, तो ड्राई फ्रूट तो लेना ही पड़ेगा ना। और अगर आप यहाँ के रेट सुनोगे ना तो यकीन नहीं करोगे कि इतने सस्ते भी ड्राई फ्रूट मिलते हैं। गीली खजूर मात्र 100 रुपए में और एक के साथ एक फ्री मिलेगी आपको। और भाइयों असली मजा तो आप सुनो। खारक 150 रुपए किलो से शुरू, काजू 760 रुपए किलो से शुरू, और बादाम 800 रुपए से शुरू। और ड्राई फ्रूट की पूरी रेंज आपको इनके पास मिल जाएगी, जैसे कि किशमिश, अखरोट, खसखस, गोंद, उड़द का आटा, मूंग का आटा, अंजीर और वो सब कुछ जो ठंड के लड्डू बनाने के लिए जरूरी है, वो सब मिलेगा आपको इनके पास। तो सुनो मेरी प्यारी पब्लिक, जल्दी से तैयार हो जाओ, वरना बुढ़ापे में सिर्फ खांसी, दवाई और पछतावा मिलेगा। और आपको आना है तीर्थंकर चॉइस मॉल कुक्सी पर। धन्यवाद दोस्तों।